चूहा निकला बिल से। आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर दिल से। आप सभी को अपनी लाइफ की हर एक खुशी मिले और आप खूब सारी तरक्की करें, यही मेरी दिल से दुआ है। मेरी तोता रानी और उसके बच्चों की तरफ से, हमारे ब्लूटूथ और स्पीकर की तरफ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। ब्लूटूथ और स्पीकर की तरफ से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप ज्यादा से ज्यादा स्ट्रीट डॉग को अडॉप्ट करें। अडॉप्ट नहीं कर सकते तो कम से कम सुबह शाम एक एक रोटी तो खिला सकते हैं। एक एक रोटी तो हमारे घर पर वैसे भी बच जाती हैं। वो किसी भूखे जानवर के अगर पेट में चले जाएंगी तो हमारा उसमें क्या बिगड़ जाएगा।